सो ऑलराइट गाइस, हम फिर से आ चुके हैं और हम लोग ने यहाँ पर एक ट्रेड प्लेस कर चुकी है अब डायरेक्शन के लिए। ठीक, ट्रेड का सिंपल सा लॉजिक है भैया। ये थोड़ा सा रेंजिंग मार्केट है और ये देखो जो मैंने लगाया है ये SNR लेवल, मतलब तगड़ा SNR लेवल है, बहुत तगड़ा है। ठीक, और यहाँ पे जो ट्रेड मैंने जहाँ ली है यहाँ कहीं ना कहीं देखो ये डाउन की कैंडल तो बन रही थी बट कहीं ना कहीं बायर्स थे। ठीक, और जो ये बना ये वाला यहाँ पर देखो काफ़ी ज़्यादा बायर्स आ चुके थे, तो ये ट्रेड मैंने यहाँ पर इसलिए लगाई है। अगर ये लॉस हो तो हम लोग मार्टिंगल के लिए ज़रूर जाएंगे। तो देख सकते हैं गाइस, ये साला रिफ़ंड हो गया, आई डोंट नो व्हाई। नहीं भाई, विन हो गया है भाई विन हो गया मेरे, बस अच्छी एंट्री की वजह से विन हो गया, बट इसको मैं विन कंसीडर नहीं करूँगा।